जो स्मार्ट टीवी में से भी कनेक्ट हो सकता है। हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है डू इट लाइक दैट। आइए चलिए हम लोग इसको अनबॉक्स करने जा रहे हैं। चलिए हम इसे जल्दी से अनबॉक्स कर लेते हैं और इसके बॉक्स कंपोनेंट देखते हैं। तो ये हमारा निकल रहा है, ये बबल रैप में है जो काफ़ी अच्छी बात है सेफ्टी के लिए। और ये रहा हमारा, तो चलिए मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। वैसे तो ये वाइट दिखा रहा है लेकिन ब्लैक होगा क्योंकि मैंने ब्लैक कलर ऑर्डर किया था। इसके साथ एक चार्जिंग केबल मिलती है, माइक्रो यूएसबी। ये रहा हमारा डिवाइस, इसमें काफ़ी अच्छे सारे बटन हैं और इससे हम गेम भी खेल सकते हैं। ये बहुत तरह के डिवाइसों के साथ कंपेटेबल है। ये हमारी बैटरी जो रिचार्जेबल है और उसके साथ ही डोंगल है। आप इसे किसी भी डिवाइस से चला सकते हैं, मोबाइल के साथ भी चला सकते हो टीवी की सहायता से। और ये लैपटॉप, डेस्कटॉप और स्मार्ट टीवी, आईपैड, टैबलेट, ज़्यादातर डिवाइसों को ही सपोर्ट करता है ये। तो चलिए मैं इसको अपने लैपटॉप में टेस्ट करके आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों मैं इसको अब जा रहा हूँ टेस्ट करने। ये है इसका पावर ऑन ऑफ बटन, इसको पहले हम ऑन कर लेंगे। और ये नेटवर्क लाइट ऑन हो चुकी है और फिर ये ब्लू लाइट मतलब कनेक्टेड। और ये डोंगल हमने लगा लिया लैपटॉप में। जैसे माउस पैड इसका है, बहुत बढ़िया काम करता है। और ये मैं इसको चार्ज करके दिखाता हूँ, चार्ज भी होता है ये। इसके ऊपर ही जस्ट माइक्रो यूएसबी पोर्ट है और चार्ज होते वक्त इसका कोई रिस्पांस नहीं रहता है, मतलब चार्ज जब होता रहेगा ये तो वर्क नहीं करेगा आपके डिवाइस के साथ। तो इसको पहले पूरा चार्ज कर लें फिर इसको यूज़ करें। तो फिर मैं आपको इस पर कुछ गूगल पे सर्च करके दिखा देता हूँ, जिससे आपको पता चल जाएगा कितना अच्छी तरीके से वर्क करता है। चलिए मैं यहाँ पे यूट्यूब लिख के दिखाता हूँ, YOUTUBE, एंटर। देखिए ये सर्च हो चुका है और ये पूरा आ चुका है। ये बहुत अच्छी तरीके से बात कर रहा है। अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो आप इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई, वहाँ से ख़रीद सकते हैं। ये आपके बहुत तरीके से काम आ सकता है। तो आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक करना मत भूलिएगा।